लास्ट टाइम तो इस चंपा की बच्ची ने मेरा पोपट किया था ना, इस बार देख कैसे बदला लेता हूँ। दादी आज भैया ने हमारे लिए खाना बनाया, चलो आज पार्टी करते हैं। खुश हो जा चंपा, जितना खुश होना है, क्योंकि बाद में तो तुझे खाना महंगा ही पड़ने वाला है। तूने मेरी सेटिंग के बारे में दादी को बताया था ना। ओज वैसे मेरे लाडले पोते ने खाना बड़ा टेस्टी बनाया। देख चंपा आराम से खाना, बहुत खाना पड़ा है। सही में आज तो भैया का खाना बहुत अच्छा लग रहा है। खाओ बेटे खाओ, तुम लोगों को बहुत अच्छा लगेगा ना। ये पटाखा अभी तक वैसे फूटा क्यों नहीं? चलो मैं देख के आता हूँ। आप वीडियो को लाइक करो जब तक।